क्या तुम्हें पता है कि तुम इस तरीके से custom scroll bar कैसे बना सकते हो यहाँ पे देखो CSS के अंदर सबसे पहले यह property webkit scroll bar और उसके अंदर तुम width define कर सकते हो कि इसका scroll bar का width कितना होगा अगर मैं इसको 20 कर दो तो तुम यहाँ पे देख सकते हो उसका width बढ़ गया अब यहाँ पे तुम्हें यह जो scroll bar track है वो basically define करता है कि उसका background में तुम यहाँ पे shadow देख सकते हो वो shadow कैसा दिखेगा या तुम अगर background color डालना चाहते हो तो वो भी डाल सकते हो अगर इसको अटाल तो तुम देख सकते हो पूरा background में कुछ दिख नहीं रहा खली है scroll bar है अब यहाँ पे webkit scroll bar thumb basically तुमारे यह जो track है ना वो कैसा कलगा दिख रहा है जो gradient दिख रहा है ना वो अगर मैं इसको green कर दो तो तुम यहाँ पे देख सकते हो यह green आ रहा है मेरे को अगर उसके hover पे कुछ करना है तो उसका भी मैं code इस तरीके से लिख सकता हूँ webkit scroll bar thumb और hover तो यहाँ पे तुम देख सकते हो hover पे red हो गया है ना इसका एक drawback यह है कि तुमारा यह सिफर से chromium browser पे चलता है और कोई browser पे नहीं चलता है